ये है महाराष्ट्र के राष्ट्रीय पक्षी हरियाल। एक ऐसा पक्षी है जो कभी धरती पर अपना पैर नहीं रखता है। इन्हें ऊंचे ऊंचे पेड़ वाले जंगल पसंद है। हरियाल पक्षी अक्सर अपना घोंसला पीपल और बरगद के पेड़ पर ही बनाना पसंद करता है। ये सामाजिक प्राणी और अधिकतर झुंड में रहना पसंद करते हैं या पाए जाते हैं। क्या आपने कभी इस पक्षी को देखा है? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसे ही कुछ नया जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।